ओ नालायक, कितना फोन चलाता है। जा मेरे लिए समुद्र से स्टारफिश लेकर आ। ठीक है माँ, मैं अभी जा रहा हूँ। माँ मुझे नालायक बोलती है, मोबाइल भी नहीं चलाने देती। आज समुद्र से स्टारफिश का पूरा झुंड लेकर आऊंगा, फिर माँ खुश हो जाएगी। ओ समुद्री मछलियों, हट जा मेरे रास्ते से, वरना तुझे जान से मार दूंगा। समुद्री मछलियों को तो भगा दिया, अब स्टारफिश ढूंढना है। ओ स्टारफिश, चल मेरे साथ, वरना तेरे टुकड़े कर दूंगा। लगे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लगे माफियास बड़े बजे पर। माँ जल्दी आ, स्टारफिश का पूरा झुंड ले आया हूँ। अरे ओ बेटा, अब आप सब मेरे बेटे के चैनल को सब्सक्राइब कर दो।